मेरे पास सब गन का स्किन है, सिर्फ शॉटगन का स्किन नहीं है। हाँ तो निकालो ना, गए ना फिर से ये शॉटगन स्किन दिया है, निकाल लो, रेयर लगेगा। नहीं नहीं, मेरे पास अभी 250 ही डायमंड है, और डायमंड रहेगा तो निकालूंगा। अरे क्या पता एक ही स्पिन में निकल जाए, ट्राई करो। एकदम रिस्क नहीं लेने का, ये गिरना लालची 250 डायमंड ऐसे ही बर्बाद कर देगा, कुछ निकलेगा भी नहीं। अरे तुम डायमंड का चिंता क्यों कर रहे हो, नहीं निकलेगा तो टॉपअप मैं कर दूंगा। ठीक है। नुमड़ा तुम पनौती हो, लो मैं स्पिन मार के देखता हूँ। हाँ देखो गन मैक्स करने वाला दिया है। अरे फिर से गन मैक्स करने वाला दिया है, रुको गन मैक्स कर देता हूँ। हाँ हो गया गन मैक्स। चलो मोटका निकाल दिया शॉटगन, मेरा जो भी बचा कुछ डायमंड तो वो भी बर्बाद कर दिया। अब जल्दी से टॉपअप करना है तो तेरा फोन पानी में फेंक दूंगा। अरे भाई फोन मत फेंको, तुम्हें डायमंड चाहिए ना।